जर्मनी की एक टेक कंपनी की कोशिश है कि मोबाइल ऐप से कोरोना की तशखीस को मुमकिन बना लिया जाए। आउट एयरिंग कंपनी की सीईओ डागमार शुलर बता रही हैं कि इस ऐप का इस्तेमाल इंतहाई आसान होगा। इस ऐप को उंगली से प्रेस करके आवाज रिकॉर्ड करना होगी, जैसा कि खांसी, और फिर तज्जिए का कहना होगा। बस बाकी काम ये एप्लीकेशन खुद ही सर अंजाम देगी। कोशिश है कि खांसी और छींकने की आवाज का तज्जिया करते हुए इस बीमारी का पता चलाया जाए। इस ऐप की यह खसूसियत भी होगी कि मुतासरा शख्स की आवाज के तज्जिए से भी पता चल सकेगा कि कहीं ये शख्स इस वबाई मर्ज का शिकार तो नहीं। डागमार शुलर का कहना है कि इस ऐप में आपका डाटा महफूज रहेगा, लेकिन इसकी कामयाबी के लिए ये बात अहम है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस ऐप को डाउनलोड करें और अपने आवाज के नमूने उसमें जमा कराएं। डागमार ने कहा कि दूसरे मरहले में हमारी ऐप ऐसी आवाजों की शनाख्त कर सकेगी कि आया ये आवाजें वैसी ही खसूसियत रखती हैं जो कोविड-19 की बीमारी में मुब्तला किसी फर्द में हो सकती हैं। ये ऐप तज्जिए के बाद इस हवाले से मालूमात फराहम कर सकेगी। डागमार शुलर ने बताया कि इस ऐप की तैयारी में ऑडियो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर इन्हिसार किया गया है। डागमार शुलर ने बताया कि जितना ज्यादा मुमकिन हो सके उतना ज्यादा डाटा दरकार होगा। इसका मतलब है कि कोविड-19 का शिकार होने वाले अफराद और ऐसे लोग अपनी आवाजें इस ऐप में फीड करें जिनमें इस बीमारी की अलामात महसूस की गई हैं, और जब उनके पास ज्यादा डाटा जमा हो जाएगा तो वो बेहतर तौर पर आवाजों का मुवाजना करते हुए बेहतर नताइज बरामद करने में कामयाब हो सकेंगे। जर्मन शहर म्यूनिख में कायम आउट एयरिंग नामी टेक कंपनी आवाजों की मसनूई ज़हानत यानी ऑडियो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर इन्हिसार करते हुए इस ऐप को बनाने की कोशिश कर रही है। उनका कहना है कि इस तरीके से इस बीमारी की तशखीस में मदद मिल सकेगी। इस ऐप में कोरोना वायरस के शिकार अफराद की खांसी, छींकों और उनकी आवाजों को फीड किया गया है। जब कोई शख्स अपनी इन्हीं आवाजों को बीमार शख्स की आवाजों से मैच करेगा तो इसका तज्जिया मुमकिन हो सकेगा, और अगर किसी शख्स की आवाजों में वैसी ही खसूसियात हैं जो कोरोना वायरस के मरीजों में पाई गई हैं, तो इसका मतलब है कि वो शख्स भी कोरोना वायरस में मुब्तला है। इस कंपनी का दावा है कि इस ऐप में रिकॉर्डिंग के बाद ये टेक्नोलॉजी उम्र, जिन्स और हेल्थ कंडीशन के बारे में डाटा खुदकार तरीके से फराहम कर देगी। जर्मनी समेत कई यूरोपीय ममालिक में मोबाइल ऐप की मदद से कोविड-19 का मुकाबला करने की कोशिश की जा रही है। इन एप्लीकेशन की मदद से कोरोना वायरस की तशखीस के अलावा ऐसे लोगों के बारे में भी पता चलाने की कोशिश की जा रही है कि कौन सा शख्स किसी ऐसे शख्स से मिला है जिसमें कोरोना वायरस की मौजूदगी की तस्दीक हुई है।